टर्की में जलजले के बाद लापता होने वाले घाना के इंटरनेशनल फुटबॉलर क्रिस्टियान इत्सो की लाश 12 रोज बाद मलबे से मिल गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक घाना के इंटरनेशनल फुटबॉलर क्रिस्टियान इत्सो जलजले के वक्त टर्क सूबे हाते के शहर अंतिकिये के 12 मंजिला लग्जरी अपार्टमेंट में रहाइश पजीर थे। जलजले के बाद से फुटबॉलर का राब्ता मुनक़ते था, ताहम अब उनकी लाश मलबे से निकाल ली गई है और उनके टर्क एजेंट ने उनकी मौत की तस्दीक कर दी है। उन्होंने बताया कि फुटबॉलर का मोबाइल फोन भी लाश के पास से मिला है। घाना के फुटबॉलर ने गुज़िश्ता साल मकामी टर्क क्लब में शमूलियत इख्तियार की थी और टर्क सुपर लीग में शिरकत के लिए अंतिकिये में मौजूद थे। क्रिस्टियान इत्सो ने 2012 से 2019 तक 65 इंटरनेशनल मैचेस में घाना की नुमाइंदगी की और 10 गोल किए। इसके अलावा उन्होंने चेल्सिया, न्यूकासल यूनाइटेड और दीगर क्लब्स की नुमाइंदगी भी की।